अच्छा नहीं रिजाज भाई, आपकी खुशकिस्मती कि आज आप हमारे शो में तशरीफ लाए। एक मिनट, एक मिनट, आप हर शो में यही गलती करते हैं, तो इसको सही कर लें। क्या आप ये कहें कि हमारी खुशकिस्मती कि आप हमारे शो में तशरीफ लाए। नहीं, मैंने कहना यही था, मेरे मुंह से निकल नहीं पाया, माफ कीजिएगा। ये सर आपकी असली जज्बात हैं, नहीं नहीं कवर ना करें आप। नहीं, कहीं ऐसा तो नहीं है कि आप मेहमानों को बुला के जरा बेइज्जती प्रोग्राम। नहीं यार, मैं बर्दाश्त नहीं करता, मैं नहीं बर्दाश्त करता बेइज्जती। हम बेइज्जती करते भी नहीं है। बड़ी मेहरबानी, बड़ी मेहरबानी। अच्छा यार, छोड़ दे इस बात को। खुशकिस्मती जो होती है ना, वो तो खुशकिस्मती होती है, खुशकिस्मतियां सांझियां होती हैं। और सुना बच्चे का क्या हाल? बच्चे को ठीक ठाक। तेरी भाभी ने थोड़ा जहा मसला जी, फिर मैं डॉक्टर। मेरा भी यही हाल है। माशाल्लाह, दोवां दे फेस ऐडे ऐडे लगदा, मझां गल्लां करन डी। अच्छा कैसी गल है, मुंडा राणिया दा ते गल्लां गुजरां वालियां कर रहा है। लेट मैं इसलिए होया वा कि मैं जदों आया वा तुहाडे प्रोग्राम वास्ते, ਤੇ ਉੱਥੇ ਅਸਲ ਰਾਣੇ ਗੰਨਾ ਲੈ ਕੇ ਖਲੋਤੇ ਹੋਏ। ਗੰਨਾ ਲੈ ਕੇ ਅਸਲ ਰਾਣੇ, ਅਸਲ ਰਾਣੇ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਮੈਨੂੰ ਕਿਹਾ ਕਿ ਭਾਅ ਜੀ ਕਿੱਥੇ ਜਾ ਰਹੇ ਹੋ? ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਮੈਂ ਅੰਦਰ ਜਾ ਰਿਹਾ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਜੀ ਅੰਦਰ ਜਾ ਕੇ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਪਹਿਲਾਂ ਵੱਡਾ ਵਾਜਾ ਵਜਾਉਂਦਾ ਸੀ, ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਢੋਲਕੀ ਵਜਾਉਂਦਾ। ਉਹਨੂੰ ਜਾ ਕੇ ਪੁੱਛੋ ਕਿ ਇਹ ਕਿਹੜਾ ਰਾਣਾ ਜਿਹੜਾ ਇਹ ਦੋਨੋਂ ਕੰਮ ਕਰਦਾ। ਤੁਸੀਂ ਦੱਸ ਦੇਣਾ ਸੀ ਕਿਹਾ? ਹਾਂ, ਤੇ ਮੈਂ ਕਹਿ ਦਿੱਤਾ ਨਾ ਤੇ ਵਿੱਕੀ ਸਾਹਿਬ। ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਿ ਇਹਦਾ ਆਣਾ ਰਾਣਾ ਬੰਦ ਕਰੋ। ਆਣਾ ਰਾਣਾ ਨਹੀਂ, ਬੜਾ ਸੋਬਰ ਬਣਿਆ ਹੋਇਆ, ਵਾਲ ਸ਼ਾਲ ਬੜੇ ਚੱਜ ਦੇ ਬਣਾਏ ਹੋਏ ਨੇ। ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਅੱਜ ਆਪ ਆ ਰਹੇ ਹੈ, ਸ਼ਾਇਦ ਕੋਈ ਮੈਨੂੰ ਮੂਵੀ ਮਿਲ ਜਾਏ। ਹਾਂ, ਇਹ ਤਾਂ ਹੈ, ਮੂਵੀ ਮਿਹਨਤ ਸੇ ਮਿਲਤੀ ਹੈ, ਐਵੇਂ ਨਹੀਂ ਮਿਲ ਜਾਂਦੀ। ਥੋੜ੍ਹੀ ਮਿਹਨਤ ਕੀਤੀ ਦੇ ਦਿਓ ਨਾ, ਇਹਨੂੰ ਬੈਠਾ ਘਰ ਵੇਖੀ ਜਾਏਗਾ। ਸਰ ਬੱਬੂ ਜੀ ਵੀ ਬਹੁਤ ਮਿਹਨਤ ਕਰਤੇ, ਇਤਨੀ ਫਿੱਕੀਆਂ ਮਾਰਤੇ ਹੈ। ਦੇਖੇ ਸੁਹਾਨਾ, ਐਸੀ ਬਾਤ ਨਾ ਕੀਆ ਕਰੇ, ਕਿਸੀ ਗੈਸਟ ਕੇ ਸਾਹਮਣੇ ਇੱਜ਼ਤ ਵੀ ਰੱਖ ਲੇਤੇ। ਆਖਰ ਹਮ ਦੋਨੋਂ ਕੋ ਸਟਾਰ ਹੈ, ਕੁਛ ਤੋ ਖਿਆਲ ਰੱਖਾ ਕਰੋ। ਜੇ ਤੂੰ ਸਟਾਰ ਹੈ ਨਾ, ਤਾਂ ਮੈਂ ਕਾਹ ਨਹੀਂ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਬਾਥੂ ਲਾ ਲਈ ਸੀ। ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਬਾਥੂ ਕਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿਲੋ ਦੇ ਰਹੇ ਹੋ? ਬੁੱਥੀ ਚੰਗੀ ਹੋਵੇ ਤੇ ਬਾਥੂ ਫ੍ਰੀ ਵੀ ਦੇ ਦੇ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਕੇ ਉਹਦੇ ਕੋਲ ਬਾਥੂ ਨਾ ਤੁੜਵਾ ਲਈ। ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਨਈਅਰ ਬਾਈ ਦਾ ਕੱਦ ਹੀ ਐਡਾ ਵੱਡਾ ਹੈ। ਆ ਜਿਹੜੀ ਊਂਠਣੀ ਦੀ ਲੱਤ ਨਹੀਂ ਵੱਢੀ ਗਈ, ਇਹ ਆਪਣੀ ਲੱਤ ਆਫਰ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਓਏ ਆਰਾਮ ਨਾਲ, ਮੈਂ ਇੱਥੇ ਮਹਿਮਾਨ ਆ। ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? 726 ਜੀ ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਸਨ, ਜਿੱਥੇ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠੇ ਰਹਿੰਦੇ ਸਨ ਨਾ, ਮੈਂ ਤੇ ਨਵੀਨ, ਮਹਿਮਾਨ ਬਣ ਕੇ ਆਏ ਸਨ। ਇਹ ਆਪਕੋ ਪਤਾ ਹੈ ਨਾ, ਮਹਿਮਾਨ ਹੋ ਗਏ ਕਿ ਨਹੀਂ? ਰਜਾਜ਼ ਭਾਈ, ਵਿੱਕੀ ਸਾਹਿਬ ਔਰ ਨਬੀਲ, ਇਹ ਤਿੰਨੋਂ ਇੱਕ ਲੰਬੇ ਅਰਸੇ ਤੱਕ ਰੂਮੇਟ ਰਹੇ ਹਨ ਲਾਹੌਰ ਮੇ। ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਕੋਈ ਤੋਂ ਆਏ ਨਾ, ਅਸੀਂ ਏਅਰਪੋਰਟ ਤੋਂ ਜਾ ਕੇ ਲੈ ਕੇ ਆਏ ਤੇ ਕਮਰੇ 'ਚ ਆਏ ਨੇ ਮਹਿਮਾਨ ਦੇ ਤੌਰ ਤੇ। 8-10 ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਪੁੱਛਿਆ ਨਬੀਲ ਨੂੰ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਨਬੀਲ ਭਾਈ ਕਦੋਂ ਜਾਣਾ ਇਹਨਾਂ ਨੇ? ਕਹਿੰਦੇ ਚੁੱਪ ਕਰ ਜਾ ਵਿਲਨ ਜਿਹਾ ਬੰਦਾ, ਸਾਨਾ ਕੱਢ ਦੇ। 9.5 ਫੁੱਟ ਕੱਢ ਦੇ, 3.25-3 ਫੁੱਟ ਦੇ ਹੱਥ ਨੇ। मजाक मजाक भी चंगी भली सट लगती थी। लेकिन जुनेद भाई, हम लोग ये बात जरूर करनी है कि हम तीनों एक कमरे में रहते थे, जिसकी वजह से अल्लाह का बहुत एहसान है। एक बड़ा मजेदार वाकया कि रमजान पाक आए, तो सर्दियों रमजान है, मैं विकी ते नबील असी कमरे च रहने सा, ते जी रात नूं असी मूवी लियानी VCR ते लगा के देखनी। क्या जी पहला फिल्म देखांगे, उहदे बाद रोजा रखांगे, ਫਜਰ ਦੀ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹ ਕੇ ਸੋਵਾਂਗੇ, ਪਹਿਲਾਂ ਨਹੀਂ ਸੋਵਾਂਗੇ। ਬਸ ਠੀਕ ਹੈ ਜੀ, ਅਸੀਂ ਰੋਜ਼ਾ ਅਫਤਾਰ ਕੀਤਾ, ਉਹਦੇ ਬਾਅਦ ਬੈਠ ਕੇ ਫਿਲਮ ਦੇਖੀ, ਫਿਲਮ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਰੋਜ਼ਾ ਰੱਖਿਆ, ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹੀ ਔਰ ਸੌਂ ਗਏ। ਅਚਾਨਕ ਜ਼ੋਰ ਦੀ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖਟਕਿਆ, ਧੜ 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 ਧੜ, ਅਸੀਂ ਤਿੰਨੋਂ ਡਰ ਕੇ ਉੱਠੇ, ਕੌਣ ਹੈ? ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਖੋਲਿਆ ਤੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ, ਯਾਰ ਰੋਜ਼ਾ ਖੁੱਲ ਗਿਆ, ਰੋਜ਼ਾ ਅਫਤਾਰ ਕਰ ਲਓ। ਤੁਸੀਂ ਰੋਜ਼ਾ ਨਹੀਂ ਖੋਲਣਾ, ਰੱਖ ਲੈਂਦੇ ਹੋ ਤੁਸੀਂ? ਐਸਾ ਟਾਈਮ ਅਸੀਂ ਗੁਜ਼ਾਰਿਆ। ਜੁਨੈਦ ਭਾਈ, एक हमारे उस फ्लैट का एक सच्चा वाक्य है। उस फ्लैट में बहुत लोग रहे हैं, मतलब नासिर चनोटी भी वहाँ रहता था के, अच्छा। और सऊद भी उधर आके रहे हैं, जफर आमे थे सिंगर, वो भी थे, बहुत सारे लोग, सरदार कमाल साहब भी वहाँ पर हमारे पास आते थे, बब्बू बराल साहब भी आते थे। तो हम ना सिगार पीते थे, विलन थे ना, मैं भी सिगार ला लिया सवेरे से उठ के। हमारे साथ एक एक्टर थे और टीवी के, वो भी बड़े मशहूर थे, उनका मैं नाम नहीं लूंगा क्योंकि हमारे भाई थे वो भी। तो उन्होंने कहा, नैयर सिगार बंद कर। कहता मैंने नहीं बंद करना। कहता यार सुबह सुबह कौन पीता है? तो मैं ग्रेप फ्रूट का ना जूस निकाल रहा हूँ कि हमने वो पीना है सुबह। बंद करो सिगार। मैं नहीं करूंगा बंद। कहता मैं फायर मार दूंगा। तो फायर मार दूंगा, एडी कहता फायर मार दूंगा। उन्हें पिस्तौल चुकिया, चैम्बर चढ़ाया, ऐंज हाथ किया, मैं हाथ मारे तो फायर हो गया। अच्छा फायर कर दिया? फायर कर दिया। तो किन्नी देर भैन नहीं रहे बैठे ਸਿਗਾਰ ਨਾਲ ਤੋਂ ਡਿੱਗ ਵੀ ਪਿਆ, ਫੇਰ ਵੀ ਇੰਜ ਰਹੇ। ਨਹੀਂ ਸਿਗਾਰ ਨਹੀਂ ਡਿੱਗਿਆ, ਬਸ ਮੈਂ ਜੀ ਬੈਠਾ ਸਿਗਾਰ ਮੈਂ ਪਕੜ ਲਿਆ। ਉਹ ਜਿਵੇਂ ਟੌਮ ਐਂਡ ਜੈਰੀ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ, ਉਦਾਸ ਤਲਾਬ ਤੇ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈਗਾ, ਟੌਂ ਦਲੇਰਾਲਾ ਹਰਕਤ ਕੀ, ਇਸੇ ਲਈ ਅਸਦ ਕੋ ਸ਼ੇਰ ਕਹਤੇ ਹੈ।
हमने नाम नहीं लिया ना इन्होंने लिया। मैं क्या आज घरों पानी पी के नहीं प्यास लगी। सर आपके जो वालिद मोहतरम थे वो रेडियो पाकिस्तान में म्यूजिक की दुनिया में बहुत मोतबर नाम था, वो म्यूजिक की सेंस रखते थे और आपने ये कौन सा काम शुरू कर दिया? 18 ग्रेड था। असल में बेचारों का ना नैयर साहब के साथ प्रॉब्लम ये कि उनका हुलिया ही ऐसा है कि वो मौसीकी से कोई लगा ही नहीं खाता, वो देखे ना देखने में कातिल तबीयत के लगते हैं। और कद भी माशाला ऐसा जो किस्त वाली गड्डिया नहीं स्टार्ट होंगे जो गड्डी की किस्त लेट हो जाए तो गड्डी लैन आते हैं। और जो सिंगर होंगे ना गनमैन रखने जो नहीं सुनता फायर मार दे। आपने उनसे क्या सीखा? मैंने उनसे जो सीखा उनसे मैंने एक सखावत सीखी, एक उनसे इंसानियत सीखी, और जो बेहतर काम थे मैंने अपने वाले साहब से सीखे माशाल्लाह। म्यूज़िक की जहाँ तक बात है तो चूँकि एटमॉस्फेयर ऐसा नहीं था, हम लोग क्वेटा में रहते थे, वहाँ इस तरह का कोई सिलसिला नहीं था। मैं जब नया नया आया था तो ये और नबील जब जुगते मारते थे मुझे जुगतों का कुछ पता नहीं। अच्छा। आज भी अगर आपको बहुत पक्की जुगत लगाए मैं उसका जवाब नहीं दे पाऊंगा क्योंकि मुझे नहीं आती, ये सच्ची बात है। आपका नाम नैयर बब्बू है? अच्छा, जब पहली बार नैयर भाई आए ना लाहौर। अच्छा। तो मैंने नहीं देखा हुआ था, मिले नहीं हुए थे हम लोग, हमारी पहली मुलाकात थी, तो फॉक्सी में हम लोग एयरपोर्ट पर लेने के लिए गए, तो जब ये बाहर निकले ना तो मैंने नबील को कहा नबील पायन मैं क्या गड्डी है नहीं जिनी पाई है डाड़ा लेना। और माशाल्लाह जब लाहौर में ये आए थे पूरे लाहौर में चैम गोइयां हो रही थी, हर बंदा एक दूसरे को यही कह रहा था बड़ा खतरनाक एक्टर है। क्या एक्टर है देखने से ही, इनका कैरेक्टर एक्टर कोई भी कैरेक्टर हो उसकी जान निकाल लेते, इसमें कोई शक नहीं। आप मुझे देख के डर रही? जो हमारी जनरेशन जो पीटीवी देख के बड़ी हुई है वो ये जानती है कि नैयर एजाज साहब का सबसे बड़ा कारनामा ये है कि इन्होंने बलूचिस्तान की जो महक है वो वहां से क्वेटा से निकल के पूरे मुल्क में फैलाई। no doubt, उसका टेस्ट जो है। थैंक यू वेरी मच। हर तरह का कैरेक्टर किया, मतलब विलन भी किया है, नेगेटिव पॉजिटिव, और फिर उसके बाद कॉमेडी। अच्छा, मैं गा भी लेते हैं। टिकटॉक पे बहुत पॉपुलर है और टिकटॉक पे मतलब इनके पास कंटेंट कुछ नहीं है। हाँ। ये डांस करते हैं। मैंने देखा है इंस्टा रील्स पे भी आपकी बड़ी वायरल है। मैं आपको एक सच्ची बात बताऊं, जब हम भी पीटीवी देखते थे बचपन में मुझे आपसे जेन्युइन में डर लगता था। और मुझे लगता था कि ये बंदा उफ कितना खतरनाक है। मतलब ये बात तो मेरे घर पे हुई ना टिकटॉक में ना, मेरी बेटी ने इनका जब डांस देखा ना तो कहती पापा आप तो कहते थे अंकल बहुत डेंजरस है। डेंजरस है। लेकिन फिर जब मैंने आपकी अभी माशाल्लाह जितनी भी आपकी फिल्म्स रिलीज हुई है मैंने सारी देखी है और कमाल कर दिया आपका एक से एक कैरेक्टर, इतना वो जेन्युइन, इतना रियल, कमाल है भाई। ऐसा ही ऐसा। बाकी आप फिल्मों के लिए ड्रामा, आपके लिए ड्रामा स्क्रीन छोटी है, आपके लिए फिल्म की स्क्रीन ही परफेक्ट है। अच्छा, फिल्म की स्क्रीन भी छोटी है? हाँ जी। जो तो फिल्म चाहते हो तो जी एना बाहर होंगे ने।